तो मैंने टायर का सायरन बज रहा है भाई। टायर में हवा कम है तो इसलिए टायर का सायरन बज रहा है। तो मैं ये बता रहा था कि मैंने बुशिंग का काम करवा दिया है, बुश वगैरह चेंज करवा दिए हैं। क्या बोलते हैं बैलेंस रोड की। तो अब नहीं आनी चाहिए वैसे आवाज़। तो अभी मेन रोड पे तो इस पे तो आएगी नहीं आवाज़ भाई, क्योंकि ये तो बिल्कुल प्लेन सड़क है। इस पे तो आएगी नहीं। तो मेरे को ना मेरे को ऐसे क्यों लगा जैसे आवाज़ आई यार। ये तो यार ये बेल्ट का ही इसका नहीं है अब।